सीएम केजरीवाल का आज होगा कोरोना टेस्ट। खांसी बुखार की हो गई शिकायत। दिल्ली में कोरोना से हालात लगातार बिगड़ते जा रहे हैं, जिसकी जांच अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल तक पहुंच गई है। सीएम अरविंद केजरीवाल के अंदर कोरोना जैसे लक्षण पाए गए हैं, जिसके बाद उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। आज उनका कोरोना टेस्ट हो। अरविंद केजरीवाल की तबीयत रविवार शाम से गड़बड़ है। उन्हें खांसी और बुखार की शिकायत है, जिसके बाद अब आज सीएम केजरीवाल का कोरोना टेस्ट कराया जाएगा।